चलो बेटा जाओ जाओ, कम से कम 2 लोगों को निपटा कर आना। चलो भाई। कबड्डी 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 कबड्डी। साला तुमको बोले थे कि जाकर 1-2 को मार के आओ, तो तुम साला खुद ही मरे जा रहे हो। कौन है? कबड्डी कबड्डी। अब इस बार हम जाते हैं और सबको निपटा के आते हैं। अच्छा। एक बार हमका और जाने दो बस। और अभी तो कबड्डी रुको। कबड्डी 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 बाकी- कबड्डी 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 कबड्डी। सारी बात